सावन की हंस के फुहार आ गई, अमवा की डाली में बैरन कोयलिया गा गा के मुझको रुलाती रही। सैया सैया रूठ गए मैं मनाती रही। सैया रूठ गए मैं मनाती रही। सैया रूठ गए, सैया रूठ गए, सैया रूठ गए मैं मनाती रही। सैया रूठ गए मैं मनाती रही। सैया रूठ गए मैं मनाती रही। सैया रूठ गए। देखिएगा, तमाम हमारे विद्वान लोग बैठे हैं, हमारे स्वामी जी बैठे हैं, कथानक देखेगा। बोलो भैया, 14 वर्षों के बाद भगवान श्री राम अयोध्या लौटे। आंगन में चारों भाई बैठे हैं और तीनों माताएं बैठी हैं। भगवान श्री राम को भोजन कराया जा रहा है। जैसे माता कौशल्या ने पहला निवाला भगवान राम के मुंह में लगाया, अचानक माता ने हाथ रोक लिया और कहने लगी, राम एक सवाल है मेरा। भगवान ने कहा, क्या? माता ने कहा, बेटा मैंने सुना है कि तुमने वनवास काल में एक भीलनी के यहाँ जाकर उसके जूठे बेर खा लिए। लोग नगर में बड़ी चर्चा कर रहे हैं, मैं जानना चाहती हूँ कि तुमने उसके जूठे बेर कैसे खा लिए। राम ने कहा, मैया बात तो सही है। अब देखिए भगवान राम ने जो भाव बताए। राम ने कहा, माता जैसे मैं सबरी के आश्रम गया और सबरी ने मुझको देखा तो वो बेचारी इतनी खुश हुई कि उसको कुछ समझ में नहीं आया कि मैं करूं तो क्या करूं। माता ने कहा, कैसे? राम ने कहा, जैसे मैं दरवाजे में गया और सबरी ने मुझको देखा तो गई जितनी बेर उतनी बेर आ गई। मारे खुशी के दौड़ी दौड़ी अंदर बाहर कर रही है, कभी कुटिया के अंदर कभी बाहर। उसको समझ में नहीं आ रहा कि मैं करूं तो क्या करूं। माता ने कहा, कैसे? भगवान कह रहे हैं कि गई जितनी बेर उतनी बेर आ गई और दुनिया में लेकर वो बेर आ गई। उसने ये नहीं सोचा कि ये राजा के लड़के स्वर्ण पात्रों में खाते होंगे, लेकिन सबरी का प्रेम देखिए कि दुनिया में लेकर वो बेर आ गई। और इतने से काम नहीं चला, श्रद्धा व भक्ति से उठवन से अपने प्रेम भरा रस मिलाती रही। तो मैं जूठे करके खिला रही है, प्रेम देखेगा कि श्रद्धा व भक्ति से उठवन से अपने प्रेम भरा रस मिलाती रही। तो मैं खाता रहा वो खिलाती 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 रही। माता कौशल्या ने कहा, बेटा तुमको कम से कम इतना तो देखना चाहिए था कि वो देर झूठे हैं और तुम खाते चले गए। राम ने कहा, मैया जब मैं छोटा था और तुम मुझको खाना खिलाने आती थी और मेरा मन नहीं होता था खाने का, तब भी तुम कहते बेटा और खा लो और खा लो, एक माँ जैसे कहती है। वैसे सबरी भी आकर कह रही थी कि एक और लो, एक और लो कह के
है बेटा। याद तुम्हारी मैया